कफ COUGH कफ का मतलब क्या होता है? कफ का हिंदी अर्थ है खांसी या श्वसन तंत्र में किसी तरह की समस्या जैसे संक्रमण या एलर्जी के कारण होने वाली एक सामान्य शारीरिक प्रतिक्रिया है जिसमें व्यक्ति को गले में हलचल या खुजली महसूस होती है और वह खांसता है। तो खांसी जो है बहुत ही कॉमन बीमारी है, हर किसी को कभी न कभी यह होता ही रहता है।